लालची सौतेले भाई ने छुटकी को धक्का मारकर घर से बाहर निकाल दिया। बेघर और भूख से तड़पती छुटकी जब कचरे के ढेर में खाना ढूंढ रही थी, तभी उसे एक जादुई रेड डायमंड का झरना मिला। छुटकी ने उस झरने को एक पुरानी दीवार के पास रखा और जैसे ही बटन दबाया, झरने से ढेर सारे गर्मा गर्म और बड़े बड़े बर्गर निकलने लगे। छुटकी ने पेट भरकर बर्गर खाया। जब उसने झरने को दोबारा चालू किया तो इस बार उसमें से करोड़ों ब्लू डायमंड के हार बरसने लगे। दरिया दिल छुटकी ने ठेला भरकर वे सारे डायमंड के हार गरीबों में बांट दिए और अपने लिए एक आलीशान घर ले लिया। लेकिन एक दिन उस दुष्ट सौतेले भाई ने उसे हार निकालते देख लिया और रात के अंधेरे में वह जादुई झरना चुराकर भाग निकला। छुटकी पकड़ने के लिए उसके पीछे दौड़ी, लेकिन ठोकर खाकर गिर पड़ी और बेबस होकर जमीन पर रोने लगी। दोस्तों, छुटकी के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।